बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं आपका दोस्त हकीम मोहम्मद शमीम फिर से हाज़िर हूँ आप हज़रात की खिदमत में एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है खांसी। जिन हज़रात को खांसी रहती हो, चाहे वो कितनी भी पुरानी क्यों ना हो, तर खांसी हो यानी कि बलगम पड़ता हो, या खुश्क खांसी हो, सूखा दस्ता हो, तो चाहे 20 साल से खांसी हो या 50 साल से खांसी हो, इंशाअल्लाह आज आपको मैं वो नुस्खा बतलाऊँगा जो इन तमाम यानी कि तर खांसी हो या खुश्क खांसी हो, कोई सी भी खांसी हो, प्लस ये नुस्खा नज़ले के अंदर भी काम करता है। नाक ठसी रहती हो या नाक बहुत ज़्यादा बहती हो, इंशाअल्लाह ये नुस्खा उसमें भी काम करेगा। यानी कि नज़ला, ज़ुकाम और खांसी। बाज़ हज़रात को ऐसा होता है कि सर्दी की वजह से खैड़ खैड़ होती है, सें सें की आवाज़ें आती हैं, तो उन हज़रात के लिए बहुत ही मुफीद चीज़ है, बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। तो दोस्तों, मैं आप हज़रात को एक बात और बतलाना चाहता हूँ। जैसा हम आप हज़रात की खिदमत में नुस्खे पेश कर रहे हैं, तो आप हज़रात जैसा कि हमारे नुस्खे इस्तेमाल कर रहे हैं, तो कुछ हज़रात ने यानी कि मैं एक बतलाना चाह रहा हूँ आपको, जैसा कि आप हमारा नुस्खा इस्तेमाल करना चाह रहे हैं कोई, तो बेहतर है कि आप एक बार हमें वॉइस मैसेज के ज़रिए से व्हाट्सएप पर अपनी कंडीशन बतला दें और हमें बतला दें कि आप कौन सा नुस्खा इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। हम आपको थोड़ी इत्तला कर देंगे, यानी कि बतला देंगे आपके लिए कौन सा नुस्खा बेहतर है, कौन सा नहीं है। क्योंकि बाज़ लोगों की कंडीशन इतनी ख़राब होती हैं कि उन पे मानी बातें जो सा नुस्खा भी इस्तेमाल करना चाह रहे हैं, उनको वो नुस्खा फ़ायदा अल्लाह ना करे ना पहुँचाए, क्योंकि उनकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो एक बार हमें अपनी कंडीशन बतला दें व्हाट्सएप पर वॉइस के ज़रिए से, फिर हम उनको नुस्खा उनके लिए बतला देंगे कि आप कौन सा नुस्खा इस्तेमाल करना। क्योंकि इसी तरह से जैसा कि बहुत सारे हज़रात हैं कुंवारे लड़के, अब उनको नाइट फेल की शिकायत होती है, तो उनको अभी एक भाई ने हमारे पास जो है व्हाट्सएप पर एक वॉइस सेंड किया कि भाई ये जो नुस्खा है मर्दाना ताकत वाला, ये कितने का बन जाएगा, मुझे इस्तेमाल करना है। मैं छत्तीसगढ़ में बतलाया था शायद उन्होंने कि वहाँ से हूँ, तो उनको ज़रूरत है दूसरे नुस्खे की ओर कर रहे हैं। दूसरा नुस्खा अब मानी बात दूसरा नुस्खा इस्तेमाल करें, वो मर्दाना ताकत का नुस्खा है, उनको और ज़्यादा जोश बनेगा, नाइट फेल हालांकि रुक तो जाएगा, लेकिन जो है परेशानी का सामना करना पड़ेगा, तो बेहतर नहीं है। तो इस तरह से अगर कंडीशन हो तो आप एक बार वॉइस के ज़रिए से इत्तला कर दें, हम बतला देंगे इंशाल्लाह आपको कौन सा नुस्खा बेहतर आपके लिए होगा। तो दोस्तों, बिना किसी ताख़ीर के चलते हैं नुस्खे की जानिब। वो नुस्खे की जानिब चलने से पहले मैं आप हज़रात से एक बार दरख्वास्त करूँगा, जिन हज़रात ने अभी तक हमारे चैनल शमीम दवाखानों को सब्सक्राइब नहीं किया है, वे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन यानी कि घंटी को भी दबाएँ, और जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, चलते हैं नुस्खे की अगले हिस्से की जानिब। दोस्तों, आपको सबसे पहले तो लेनी है रब्बे सूस। ये आपको लेना है 50 ग्राम। ये लेने के बाद में आपको दूसरी चीज़ लेनी है काली मिर्च। काली मिर्च लेनी है आपको 30 ग्राम। इसके बाद लेनी है दोस्तों आपको भूरी मिर्च, ये भी 30 ग्राम। इसके बाद आपको लेनी है पिपली भी बोलते हैं, पिप्पल भी बोलते हैं, ये भी लेनी है आपको 30 ग्राम। दोस्तों, इसका आप वज़न कर लें, यानी कि 30-30 ग्राम और 50 ग्राम, यानी कि इसका जितना वज़न हुआ है इससे 2 गुना लेना है आपको शहद। यानी कि आप इसको थोड़ा बहुत कमती पत्ती भी कर सकते हैं, जितना आपको लेना है। आप मानी बात इसको 50-50 ग्राम भी कर सकते हैं, 100 ग्राम भी कर सकते हैं, इस तरह जिस तरह भी आप एडजस्ट करोगे। यानी मैंने एक मात्रा बता दी थोड़े की, तो आप इसको ज़्यादा भी बना सकते हैं, कम भी बना सकते हैं, आप खुद प्लस कर सकते हो। जितना आपको का वज़न बनेगा इसको पीस करके सफ़ूफ, उससे 2 गुना लेना है आपको शहद। तो आपको क्या करना है दोस्तों, शहद को हल्की हल्की आंच पर रखें, उसके बाद में से उसके ऊपर एक काई सी आएगी, उसको साफ़ कर दें शहद को।
शहद को साफ़ करने के बाद में आपको उसके अंदर ही सफ़ूफ ऐड करना है। शहद को ठंडा करने के बाद ऐड करना है और ऐड करने के बाद में एक चटनी सी बना लेनी है। अब आपको क्या करना है कि जिन हजरात को तर खांसी हो उनको भी, जिनको खुश्क खांसी हो उनको भी, जिनको नज़ला ज़ुकाम हो उनको भी, सह की आवाज़ आती हो, सर्दी की वजह से ज़ुकाम हो या गर्मी की वजह से, तो दोनों तरह के उसमें बीमारी में आपको एक नुस्खा बहुत मुफीद साबित होगा इंशाअल्लाह। तो आधा चम्मच रात को सोते टाइम खानी है और खाने के बाद में कोशिश करें कि पानी ना पिए, और अगर मजबूरन पीना पड़ जाए तो एक घूंट पानी की इतनी सी पी ले जिससे कि ये माजून या चटनी अंदर चली जाए और पड़ के सो जाए। सुबह कैसे लेनी है? सुबह लेनी है हल्के से नाश्ते के बाद आधा चम्मच, या सुबह लेटरिन में जाने से पहले भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल खाली पेट इस्तेमाल नहीं करना क्योंकि जलन कर देगा ये। तो सुबह टॉयलेट में जाने से पहले भी इस्तेमाल कर सकते हैं, निहार मुँह कुल्ला वगैरह करके तब भी खा सकते हैं, और नहीं तो हल्के सा नाश्ते के बाद। इंशाअल्लाह ये आपके बलगम को भी उखाड़ देगा, बिल्कुल छाती को ऐसी कर देगा कि आप खुद बदलाओगे, और आपकी खांसी इंशाअल्लाह बिल्कुल ऐसे साफ़ हो जाएगी जैसे कि गधे के सर से सींग। इंशाअल्लाह आप इसको बनाएं और फ़ायदा उठाएं। और दोस्तों हमारे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक और शेयर करें, क्योंकि हमारा चैनल बनाने के दो मकसद है कि एक तो आवाम की खिदमत हो, दूसरा ये कि जो यूट्यूब से हमें पैसा मिलेगा उसमें से हम ज़्यादा से ज़्यादा गरीबों की खिदमत करेंगे। तो आप हजरात भी हमें सपोर्ट करके सवाब के हक़दार बनें इंशाअल्लाह। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और सब्सक्राइब करने के बाद में घंटी भी ज़रूर दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर करें। इंशाअल्लाह मैं आप हजरात की खिदमत में इसी तरह से अच्छे अच्छे नुस्खे लाता रहूँगा। अब नई वीडियो जब तक मैं लाऊँ आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।